अस्सलाम वालेकुम, मैं लतीफ़ मुस्लिम और आप देख रहे हैं रैम्बो टेक यूट्यूब गेमिंग चैनल की वीडियो। आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे कैसे के फ्रंट पैनल के कनेक्टर को मदरबोर्ड में कैसे कनेक्ट करते हैं। तो इसके लिए हमारे पास है थंडर की एलीट केस और P450 मदरबोर्ड बजूका मैक्स वाईफाई। चलिए जी इसको लगाते हैं। रीसेट पावर एलईडी वगैरह को लगाने के लिए आप अपने मदरबोर्ड में सबसे पहले JFP पोर्ट 1 को ढूंढें। सबसे पहले हमारे पास पावर स्विच की वायर आती है, इसको एक पिन को छोड़ के दूसरी वाले में बिल्कुल उसके सामने रीसेट स्विच की पावर स्विच के साथ माइनस वाली और उसके साथ पावर की, ये एलईडी के लिए जो ऊपर ब्लिंक करती है, और उसके बाद HD एलईडी प्लस माइनस के सामने बिल्कुल। फिर हमारे पास आ जाती है 3.0 USB, इसको इसमें लगाते हैं 3.0 में। और उसके बाद हमारे पास आ जाती है USB 2 या 1 जिसमें मर्ज़ी लगा दें। इसमें एक खाली पिन है, तो इसमें देखते हैं ये यहाँ इसकी भी पिन के लिए जगह नहीं है, तो इसको बिल्कुल ऐसे लगाएंगे। हमारे पास लास्ट पे है HD ऑडियो, ये अपने मदरबोर्ड में लास्ट पे देखिएगा कॉर्नर में। इसको लगाते हैं। ये इसकी सेकंड वाली पिन माइनस है, तो यहाँ पे भी नहीं है। ये हमारे पास लग गई। अब इन वायर को टेस्ट करते हैं। इसके साथ मैंने पावर सप्लाई, रैम और GPU लगा दिए, तो इसको ऑन करते हैं और ये सिस्टम ऑन हो गया।